हेलो गाइस, तो आज हम जाने वाले हैं अपनी रॉयल एनफील्ड बुलेट को लेके। एक गाइस आर्मी का हेलीकॉप्टर। तो गाइस हम उसे आज करने वाले हैं चोरी। तो गाइस फटाफट से चलते हैं आर्मी एरिया और वहां से चुरा के लाते हैं एक आर्मी का हेलीकॉप्टर। तो गाइस पहुंच चुके हैं आर्मी एरिया। तो गाइस फटाफट से चलते हैं अंदर। तो गाइस आप देख ही सकते हैं यहाँ पे कितने सारे आर्मी वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे करते हैं पार्क अपनी बाइक को, और बाइक को गाइस मैं बाद में ले जाऊंगा। फटाफट से बैठते हैं इस हेलीकॉप्टर में। और गाइस ये हेलीकॉप्टर में मिसाइल भी है काफी सारे। तो गाइस लेके चलते हैं घर। आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, नेक्स्ट पार्ट का वेट करें।